उत्तराखंड जलागम विकास परियोजना रुद्र प्रयाग प्रभाग में उनके सहयोग से मुर्गी पालन व्यवसाय का काम ग्रामीणों के लिए और कृषक समूहों के लिए जो लाया गया, जो ग्राम्या 2 के परियोजना के सहयोग के अंदर एसिड के द्वारा संपादित किया गया, जिसमें सहकारी समितियों की भूमिका प्रमुख रही। किसानों के समूह को सहकारी समितियों में जोड़ने के पश्चात कड़कनाथ मुर्गी पालन हेतु गुप्त काशी यूनिट के देवर गांव में और भी अलग अलग जगहों पे, जैसे कि अगस्त मुनि में, जखोली में, मंदाकिनी सहकारिता समूह, केदार बाबा सहकारिता समूह, वासुदेव स्वागत सहकारिता समूह के सहयोग से मुर्गी पालन का काम शुरू किया गया, जिसकी प्रभुता, जिसका महत्व आर्थिक विकास के लिए, आर्थिक स्वावलंबन के लिए महिलाओं में और किसानों के अंदर, खास करके गरीब किसानों के अंदर काफी संतोषजनक और सराहनीय लगता है। रुद्रप्रयाग प्रभाग के अंदर चयनित जो कड़कनाथ है, उनकी प्रजाति मूल्यतः जेट ब्लैक स्वर्ण कड़कनाथ, जो नर और मादा पक्षियों के लिए गर्दन के हिस्से के सुनहरे पंख दिखते हैं, पेंसिल कड़कनाथ जो व्यस्क पक्षियों के काले रंग में दिखते हैं। इस तरह से 3-4 प्रजाति के अंदर बंटे हुए इन मुर्गियों में जो विशेषकर कड़कनाथ की मांग है, वो बाजार की मांग के कारण इनको लेने के लिए प्रोत्साहित किया गया है। इनका वजन शीघ्र ही 107 और 115 दिनों की अवधि में 50 ग्राम से लगभग 2 किलोग्राम तक बढ़ जाता है। इस प्रकार हमारे अनुभव में जो ग्राम्य के अंदर खास करके इन क्षेत्रों में जो प्रयोग किया गया मुर्गी पालन का कड़कनाथ के साथ और महिला समूहों के द्वारा, जो फेडरेशन के द्वारा किया गया है, उसमें सहकारिता के माध्यम से व्यापार करने के हितभागियों का लाभांश वितरण एवं बाजार की समझ को बढ़ाने के साथ साथ, जिसमें हाल ही में समूह को सहकारिता को प्रशिक्षण दिया गया और प्रशिक्षण देने के बाद जो इनके अंदर अपने उत्पाद की बढ़ोतरी के लिए उसके अलग अलग मुद्दों को भी बताया गया। उचित पैकेजिंग, बाजार की ध्यान और ग्रेडिंग इत्यादि, लेबलिंग का उत्पाद इत्यादि का ध्यान रखें। उचित मूल्य के लिए ग्राम्यात्यू परियोजना में जो इनको तकनीकी निर्देशन दिया जा सकता है, वो सब देने की कोशिश की गई है। आय अर्जन का यह उत्तम स्रोत बन गया है। लाभार्थियों का चयन क्लस्टर के माध्यम से किया गया और क्लस्टर के माध्यम में क्षेत्र की पहचान मुर्गी पालन क्षेत्र के रूप में अगर हो सकता है, तो इस तरह से इन क्षेत्र में सभी समूह के लोग इस पे अपना ध्यान लगा रहे हैं। उम्मीद ये है कि यह अपने आप में एक व्यापार का केंद्र हो और हमारे समूह के लोग, हमारे फेडरेशन के लोग बेचना, खरीदना, उसका संयोजन करना, उसकी पैकेजिंग करना इत्यादि का साथ ही साथ ज्ञान बढ़ाते रहें और इसकी गुणवत्ता के साथ साथ मुर्गी पालन में अपना एक अनुभव अन्य किसानों को भी धीरे धीरे बांट सके। एसिड के द्वारा प्रोत्साहित इस सहकारिता समितियों का यह कीर्तिमान अब अगले चरण में प्रारंभ हो रहा है और इसलिए सभी किसान और समूह के सदस्य बधाई के पात्र हैं।